नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस YouTube चैनल मेडिसिन्स न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, सिरप के बारे में, जिसका नाम है कफविन AX सिरप। कफविन सिरप का नाम आपने पहले भी सुना होगा। इसका इस्तेमाल बहुत सारे लोगों ने पहले भी किया होगा और बहुत सारे लोग इस्तेमाल करने वाले होंगे, तो उन्हीं के लिए आज हमने वीडियो बनाई है। बात करेंगे कफविन AX सिरप के बारे में। तो बहुत सारे लोगों को खांसी की दिक्कत रहती है, बार बार खांसी होना, गले में खराश होना, छाती में जकड़न होना। अगर आपको भी ये सारी समस्याएं आती हैं तो हमारी इस वीडियो को अंत तक यानी कि लास्ट तक ज़रूर देखें, ताकि आप लोग कफविन AX सिरप के बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले पाएँ, जान सकें और इसका अधिक से अधिक फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, बात करेंगे कफविन AX सिरप के बारे में। तो ये सिरप आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर, किसी भी रिटेल शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, ऑनलाइन भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, मंगवा सकते हैं। अब दोस्तों, बात करेंगे इसके होने वाले बेनिफिट, फ़ायदों के बारे में। तो दोस्तों, बहुत सारे लोगों को खांसी की समस्या रहती है, सारी सारी रात खांसते हुए निकल जाता है। तो वहाँ पर अगर आप लोग खांसी की समस्या में इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहुत ही अधिक फ़ायदा मिलेगा। आपकी खांसी एक ही रात में ये मेडिसिन गायब कर देगी। बलगम वाली खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी सिरप है, बहुत ही अधिक बेनिफिट मिलेगा दोस्तों अगर आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं तो। दोस्तों, अब बात करेंगे इसके अलावा ये मेडिसिन अगर आपके गले में खराश है, वहाँ पर भी आप लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। चेस्ट में जकड़न है, ये मेडिसिन चेस्ट की जकड़न को भी दूर करती है और आपको रिलीफ दिलाती है। इसके अलावा अगर आपके फेफड़ों के अंदर बलगम जमी हुई है तो उसको भी ये बाहर निकालेगी। तो बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है ये। बात करेंगे इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो दोस्तों, इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड के साथ डला हुआ है 15 mg के। इसके अलावा गुइफेंशन डला हुआ है 50 mg में। टर्बुटालिन सल्फेट डला हुआ है 1.25 mg में। मेंथोल डला हुआ है 2.5 mg में। ये सारे कंपोनेंट बहुत ही शानदार हैं। कितनी भी खांसी की समस्या हो आपको, ये उसे जड़ से ख़त्म कर देते हैं और आपके गले की खराश को और कंजक्शन को भी ख़त्म करते हैं। बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में। तो 48 रुपीज़ और 60 पैसे यानी कि 48 रुपये और 60 पैसे में आपको ये 60 ml की बोतल, 60 ml का सिरप कहीं से भी मिल जाएगा। कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो 2 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। बात करेंगे दोस्तों अब इसका यूज़ करने का क्या तरीका है। तो दोस्तों, इसका यूज़ करने का तरीका अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार आप पूछ सकते हैं, अपनी एज के अकॉर्डिंग। वैसे इसका यूज़ करने का तरीका एक वयस्क में, एक एडल्ट में 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम, दिन में 3 बार गुनगुने पानी के साथ लिए जाती है इस सिरप को। गुनगुने पानी के साथ आपको ये मेडिसिन जल्दी असर करेगी और बहुत ही ज़्यादा असर करेगी। दोस्तों, बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, अगर इसका ज़्यादा मात्रा में सेवन किया जाए तो हाथों का काँपना, शरीर का काँपना, लीवर का ख़राब होना, ये सारी समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, ताकि ये मेडिसिन किसी और के भी काम आ सके, कोई और भी इसका अधिक से अधिक फ़ायदा उठा सके। दोस्तों, अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साइड में जो बेल आइकन, घंटे का निशान है, उस पर ज़रूर क्लिक कर लें। धन्यवाद दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद।